अब तक देयर वाज वन रीजन जिसकी वजह से मैं कभी भी एक सैमसंग फ्लैगशिप को होल हार्टेडली रेकमेंड नहीं कर सकता था बट विद द गैलेक्सी S20 FE 5G हैज दिस चेंज्ड लेट्स फाइंड आउट इस वीडियो में हम कंपेयर करने वाले हैं OnePlus 9R जो बेसिकली एक OnePlus 8T है विद सम चेंजेस अगेंस्ट द स्नैपड्रैगन वेरिएंट ऑफ द S20 FE ये देखने हैं इनमें से कौन सा डिवाइस आपको लेना चाहिए फर्स्ट ऑफ इन फोन्स का डिजाइन इज काइंड ऑफ सिमिलर इन द सेंस कि इनका डिस्प्ले ऑलमोस्ट एक ही साइज का है और इनके फिजिकल डिमेंशंस आर क्वाइट सिमिलर S20 FE के साथ ओवरऑल लुक ज्यादा स्क्वायरिश है Whereas OnePlus 9R has its curves. Build की बात करते हुए S20 feature करता है एक plastic back with metal rails. Whereas 9R 8T की तरह एक metal frame और glass back के साथ आएगा. While this has not been officially confirmed, weight comparisons और उनके सारे design choices देख के, it is easy to find out. So इधर आपका decision kind of personal preference पे based रहेगा. But nevertheless, अगर design आपके लिए matter नहीं करता है और आप पानी जैसे fluid हो जो कहाँ पे भी घुस सकता है. The S20 FE might be the better pick क्योंकि इसके साथ आपको मिलेगा IP68 certification जो 9R के पास नहीं है इस फोन में measures तो है protection के लिए but there isn't a rating फिर let's move on to the display यहाँ पे दोनों devices एक 1080p AMOLED panel के साथ आते हैं which refreshes at 120Hz अब ये adaptive नहीं है and can only switch between 60 and 120 colors की बात करते हुए Samsung और OnePlus अच्छे panels offer करते हैं so your visual experience shouldn't be bad at all MySpot Price के रिव्यू में बताया गया था कि FE HDR footage playback तो currently support नहीं करता है, but maybe ये एक future update के साथ आ जाएगा। अब इधर display specs के terms में तो ये devices बहुत similar है, but there is a small difference on the front. OnePlus 9R के साथ आपको मिलेगा उनका sensor housed on the left side, whereas S20 FE के साथ ये centered रहेगा। और इसी के साथ इन डिवाइसेस के कैमरास के बारे में बात करते हुए Samsung offers a 32 megapixel front facing camera जो OnePlus के 16 megapixel shooter से कई मायनों में बेहतर है Samsung offer करता है कई extra features जो OnePlus में completely missing है For example, Samsung के front facing camera के साथ आप footage 4K 60fps पे record कर पाओगे whereas OnePlus is limited to 1080p 60 अब while Samsung का footage is not stabilized, the extra resolution does help इसके अलावा Samsung के developed image signal processing के वजह से आपके shots properly exposed रहते हैं बस यही नहीं portrait shots also come out good in low light or well lit conditions so अगर आप बहुत सारे selfies लेते हो Samsung शायद से इधर एक better pick रहेगा अब rear cameras की बात करते हुए इधर on paper OnePlus does offer a quad camera setup but Samsung का triple camera setup can be called more complete ये include करता है एक 12 megapixel ultra wide एक 12 megapixel wide angle और एक 8 megapixel telephoto with 3x optical zoom Whereas 9R आता है 48 megapixel wide lens के साथ, एक 16 megapixel ultra wide, एक 5 megapixel macro और फिर एक 2 megapixel monochrome. इधर I would say कि हम OnePlus के macro और monochrome lens दोनों को ignore कर सकते हैं. Macro usable तो है, but Samsung के telephoto के साथ भी आप similar effect achieve कर सकते हो. फिर main और ultra wide angle camera की बात करते हुए, इन दोनों phones के साथ आपको acceptable photos तो मिलेंगे, but मेरे research ने बताया कि OnePlus के photos में ज्यादा contrast रहता है. और इसकी वजह से कई बार डिटेल्स खो जाते हैं whereas Samsung consistently आपको एक decent mixture of sharpness देगा along with clarity इसके अलावा इस बार Samsung के फोन में एक Snapdragon processor है तो इसकी वजह से आपके images पे जो software optimizations हो गए वो भी एक हद तक बेहतर रह सकते हैं than the Exynos version इसलिए as an overall camera I would give this to the Samsung and इसी के साथ हम आते हैं इन devices के performance पे या हम तीन चीजों की बात करेंगे सबसे पहले द प्रोसेसर फिर सॉफ्टवेयर एंड देन द बैटरी इधर OnePlus 9R फीचर करता है Qualcomm का नया Snapdragon 870 जो बेसिकली 865 से 12% बेटर परफॉर्मेंस ऑफर करता है बट क्या आप इसे डे टू डे यूजर्स में नोटिस करोगे नहीं क्या आपको इसका इंप्रूवमेंट गेमिंग परफॉर्मेंस में दिखाई देगा मोस्टली नहीं बट एक जगह जहां पे आपको डिफरेंस दिखेगा इज इन द सॉफ्टवेयर डिपार्टमेंट ऑक्सीजन ओएस और वन यूआई दोनों काफी अलग है बट OnePlus जो जाने जाते हैं उनके सॉफ्टवेयर के लिए has dropped the ball lately. अब इस सेक्शन में Samsung भी एक्चुअली उतने खास नहीं है बट उनका प्रॉमिस 3 years of major upgrades और 4 साल ऑफ सिक्योरिटी patches, OnePlus के 2 साल ऑफ upgrades और 3 साल ऑफ patches से तो बेहतर है बट कीप इन माइंड S20 FE पिछले साल का फोन है तो उसका इनमें से एक मेजर अपग्रेड Android 11 के फॉर्म में ऑलरेडी हो चुका है तो आप इन दोनों फोन्स को Android 13 तक सपोर्टेड देख सकते हो बट इनका अपग्रेड टाइमलाइन is up to the company. और फिर बैटरी की बात करते हुए, इधर OnePlus has a clear advantage. उनका warp charge standard, जो उनके in-box 65 watt adapter के साथ आता है, holds a clear advantage over Samsung, जिनके box में आता है एक 15 watt adapter, but उनका phone सिर्फ 25 watt ही support करता है. Nevertheless, ये दोनों phones एक 4500 mAh battery feature करते हैं, तो आपको full day battery life मिलना तो चाहिए, but अगर आप एक performance driven customer हो, जो अपने phone पे बहुत ज्यादा game करते हैं, the 9R might be the better pick for you.
बट अगर आप एक ओवरऑल बेटर स्मार्टफोन के लिए ढूंढ रहे हो देन कीप वॉचिंग। और इसी के साथ हम आ जाते हैं इन डिवाइसेस के प्राइसिंग पे। अब 9R स्टार्ट होता है 40,000 पे, बट विद कार्ड ऑफर्स फ्रॉम SBI एंड अमेरिकन एक्सप्रेस एटलीस्ट लॉन्च के टाइम ये डिवाइसेस विल बी अवेलेबल फॉर 38,000 और 42,000। इनकी नॉर्मल प्राइसिंग अभी आपके स्क्रीन पे है, whereas S20 FE एक लॉन्च प्राइसिंग के नाम पे स्टार्ट्स एट 48,000, नहीं तो इट विल बी रिटेलिंग फॉर 56। बट नोइंग कि इसका एक्सिनोस वर्जन ऑलरेडी मार्केट में 36,000 के लिए मिलता है, शायद से आपको थोड़े महीनों में ये फोन भी इसी प्राइस रेंज में मिलने के चांसेस है। अब कॉन्फ़िगरेशन की बात करते हुए, S20 का ये 5G वर्जन सिर्फ 8+128 में अवेलेबल रहेगा और आएगा 3 कलर्स में। OnePlus 9R के दो वेरिएंट्स है, एक 8+128 और एक 12+256। अब इस 12GB रैम समथिंग जो एक कस्टमर के लिए इम्पॉर्टेंट है, मेरे ओपिनियन में ये चीज़ नेसेसरी नहीं है, बट इट इज़ गुड टू हैव। बट एक चीज़ विच इज़ गुड टू हैव अराउंड इज़ एक्सपेंडेबल स्टोरेज, जो आपको S20 FE 5G में मिलेगा, बट इसका भी एक ड्रॉबैक है। अगर आप इसे यूज़ करते हो आप आपके फ़ोन में एक ही सिम एट अ टाइम रख पाओगे, अगर आप इसे यूज़ नहीं करते देन आपका S20 FE ड्यूल सिम रहेगा। और इसी के साथ हम आ जाते हैं इस वीडियो के एंड पे, विच इज इनमें से कौन सा डिवाइस आपको लेना चाहिए। अब एज अ OnePlus fanboy, इस साल दी ओनली एक्चुअल OnePlus ऑप्शन जिसे मैं मार्केट में वायबल देखता हूँ इज द 9 Pro। एट इट्स प्राइस इट इज़ अ प्रिटी गुड डील। OnePlus 9 उसे इग्नोर कीजिए। OnePlus 9R, अगर आप एक कस्टमर हो जिसके लिए एक स्मार्टफोन गेमिंग एक्सपीरियंस इंपॉर्टेंट है और आप एक ऐसे पावर यूजर हो जिसको वो फास्ट चार्जिंग इंपॉर्टेंट है, इन दैट केस इट इज अ फोन यू शुड कंसिडर। OnePlus का अपकमिंग गेमिंग एक्सेसरी और उनका चार्जिंग स्टैंडर्ड आर बोथ एडवांटेजेस जो सैमसंग के पास नहीं है। बट अगर आप एक ओवरऑल फोन ढूंढ रहे हो देन इन दैट केस द S20 FE माइट बी द बेटर पिक। अब अगर आप इसके UI ads को इग्नोर कर सकते हो जो एक हद तक अवॉइड किए जा सकते हैं, एज अ मिड लेवल फ्लैगशिप दिस इज रियली गुड। ये ऑफर करता है वायरलेस चार्जिंग, अ गुड कैमरा, डीसेंट सॉफ्टवेयर सपोर्ट, IP रेटिंग एंड अ बिग स्नैपड्रैगन प्रोसेसर। इट्स अ फोन यू कांट गो रॉन्ग विद। एंड इसी के साथ आज का वीडियो यहाँ पे खत्म होता है। अगर आपको ये पसंद आया मेक श्योर टू लीव अ लाइक, सब्सक्राइब टू द चैनल एंड चेक आउट माई iPad सीरीज जिसका कंक्लूजन इस हफ्ते में आने वाला है। एंड इसी के साथ थैंक यू फॉर वॉचिंग और मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट टाइम।